देवर जी जल्दी बाहर आइए, मुझे भी नहाना है, मुझे लेट हो रहा है ऑफिस के लिए। देवर बाहर आता है और कहता है जाओ। आप और भाभी चली जाती है, नहा के आती है। तभी उसका पति ऑफिस चला जाता है, वह काम करने लगती है। तभी देवर आकर गलत तरीके से टच करते हुए कहता है, भाभी मैंने आपकी नहाते हुए वीडियो बना ली है। वीडियो ढूंढने लगता है। तभी उसका पति पीछे से कहता है, वीडियो मैंने डिलीट कर दिया है। ए बजरंगबली, जो कोई मेरे वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके घर में कभी पैसों की कमी ना होने देना। और तुम्हारी भाभी ने मुझे सब पहले ही सब बता दिया था कि तुमने कैमरा लगाया है और अपने छोटे भाई को अपने घर से निकाल देता है।